हेलो भाई मैंने केमिति अच्छे समस्ते। तो चलतु वीडियो को स्टार्ट करवा। वीडियो स्टार्ट कलु कलु मुझे देखा आपन को आमर बजरी जोटा कि तीन टा ही अच्छा बाकी एपट केज पूरा फांका। जो केज रे 30-40 पक्षी रोते से केज पूरा फांका। तो यहाँ गोटे जानी था भाई मैंने जे चढ़ई पालवाटा तो सहज नुह, खाली दाना देदेले हम पानी देदेले हम, तो सहज जिनस नुह से भी। तो एक्चुअली चढ़ई मैंने को सब सेल कर दिया, किसी चढ़ई मरीगले ए वर्ष खरा पाई। तो से मुझे बाहर थी, तो से सब चढ़ई को सेल कर दिगला आ तीन टा ही अच्छा। तो या विषय छोट वीडियोटा टी इनफॉरमेशन थिला। तो या विषय रे मु पूरा फुल वीडियो बनैबी जे